दोस्तों ऐसे मेकअप आर्टिस्ट जो लड़की को दुल्हन नहीं बनाते हैं, सीधा अंबुजा सीमेंट से ढक देते हैं। टैन होता है। सो वी विल मैच हर टू हर रियल। समझ गया। भाई आप लोगों को ऐसा नहीं लग रहा है जैसे ये शादी का दुल्हन कम और रामलीला का शुभलेखा ज्यादा लग रही है? और आप ही लोग बताइए कि इन दोनों में कितना फर्क है? इसमें उसमें 19 लाख का फर्क। और हाँ भाई, इस तरह की दुल्हन को देखने के बाद पंडित जी मंत्र पढ़ेगा या हनुमान चालीसा? नहीं यार, एक तरफ बच्चे का डायपर रखोगे और दूसरी तरफ इसका शकल, तो ज्यादा मक्खी इसके ऊपर ही बैठेगी। लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब।